सोते समय खुर्राटों से छुटकारा पाएं प्राकृतिक मैग्नेटिक पैड के साथ। क्या आप सोते समय आने वाली खुर्राटों से परेशान हैं? क्या आपकी नींद बार बार टूटती है? क्या आप कोई उपचार ढूंढ रहे हैं लेकिन कोई प्राकृतिक उपचार नहीं मिल रहा? क्या आप चाहते हैं कि आप हमेशा के लिए खुर्राटों से छुटकारा पाएं? तो फिर बायोटोरियम ने आपके लिए एक प्राकृतिक मैग्नेटिक समाधान लाया है, बायोटोरियम मैग्नेटिक स्नोरिंग पैड। इसमें है बायोमैग्नेटिक नैनोडियम मैग्नेट्स जो आपको एक ही रात में सोने से फायदा पहुंचाते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कि आपको खुर्राटों की समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा मिले, तो आज ही ऑर्डर करें। बायोटोरियम मैग्नेटिक स्नोरिंग पैड को आजमा कर देखें और बिना खुर्राटों के गहरी नींद का आनंद उठाएं।